Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. خدای بزرگ، من الان 3 سال هستش از خواهرم دورم و دقیقا میدونم چرا. من گناه کردم، مشروب خوردم، نشه کردم، آدم کشتم و دقیقا میدونم چرا تو این زندان هستم تو فرانسه. اما ایشون هیچ گناهی نکرد و هیچی غیر از من تو این دنیا نداره. اگه فردا من پیشش نباشم، شما باید باشی. الله اکبر. राजा साहिब, मैं सितारा बेगम। किस मुंह से आपका शुक्रिया अदा करूं? सच तो ये है कि हमें उम्मीद नहीं थी, पर आपने हमारी इतनी बड़ी प्रॉब्लम, हमने सोचा हमें खुद ही आना चाहिए। ये प्रॉपर्टी बड़े राजा साहब ने हमें दिलवाई थी, उनके साथ ही जो हुआ बहुत बुरा हुआ। चले आइए। सुन के बड़ा अफसोस हुआ हमें। कोई बात नहीं, अब मैं हूं ना। खुदा आपको लंबी उम्र दे, सलामत रखे। सलाम। सलाम। खैली ममनून। خواهش میکنم. خدا حافظ. خدا حافظ. God bless you. God bless you both. چلو. هر بار تھوڑی زیادہ پاگل لگتی ہے، لیکن آج بہت خوش ہوتا ہے. کون؟ بڑے راجا صاحب. तुम दोनों को देखकर कौन कह सकते कि भाई बहन हो? कहाँ तेरी ये बद्दी सी सूरत और कहाँ आलिया? जब से राजे का लौंडा आया है, हमारी जेबें थोड़ी हल्की नहीं होगी। देख लेंगे। क्या पेशाब डालते हुए इसमें? प्राइवेट पार्टी चल रही है। तो हल्का नहीं है? राजा ने कहा है कि बाकी मामला थोड़ा ठंडा होने के बाद। तेरे बॉस से कहे कि जब तक मेरी जेब गर्म नहीं होती, मामला ठंडा होने वाला नहीं। राजा साहब का टाइम गया। तेरे पर्शन ने बड़ी आग लगाई है, दिन दहाड़े खून की है, उसकी भरपाई करनी होगी कि नहीं? सारी दुनिया उसकी गांड मारने को खड़ी है। मामला इंटरनेशनल पहुंच गया है, एफबीआई से फोन आ रहे हैं दिल्ली, ईरानियन पैसा फेंकने को तैयार है।
हमसे ज्यादा नहीं फेंक सकता। तो फिर शाम को जब मिलने आए लिफाफे में थोड़ा वजन होना चाहिए। साले को दिखता नहीं, पार्टी चल रहा है। हराम खोर को मालूम है कि मैं जा रहा हूं। मैं शकीले नहीं, बस मामला ठंडा होने तक। राजा टाइम हो गया। मुसीन मिलेगा एयरपोर्ट पर, उसने सब अरेंजमेंट्स कर रखा है। एक जगह है जंगल के बीच, वहाँ कोई दिक्कत नहीं होगी। और 6 महीने बाद मामला ठंडा होते ही हम तुझे वापस ले आएंगे। Stop pretending. We had a few drinks, right? Wait, you forgot? It's been a while since a woman touched you, huh? You know, you can't just kill a retired army colonel, expect the whole fucking world to forget, no matter where you run and hide. He was a fucking corrupt piece of shit. It was either him or me. The law of the jungle. That's cute. There's just one thing that never made any sense. You ever give it a thought? How do you think they found you, stashed away in the middle of Bumblebuck, France? Who the fuck are you? Call me an angel. I can make things disappear. Do you have any idea how many favors I had to pull in to make your little power play happen? It's done. I'm with the good guys. Hello? What? Got you out of this fucking shithole. So, I'm a free man.
Not yet. Not yet. उसे छोड़ दिया। You know that the Iranians are still looking for you. What do you know about that? Everything. I mean, it's a sad story, really. What do you want? The French don't want you anymore. They decided you're too fucking hot to keep. The Indians don't want you. So they contacted us. So we decided, instead of send you back to Iran, and all those problems waiting for you, we're making you an offer. Give your life a fresh start. You know, one where you and your sister can live comfortably and happily. You just have to do us one favor. You see, since Araja's father died, your little princeling has been a very bad boy. I mean, he's just gotten way too big for his britches. I mean, we didn't mind his father laundering money for American drug dealers, but oh, that little princeling of yours, he started consorting with Mujahideen types. We can't have that now, can we? Can we? राजा साहब, हमें थोड़ा बच के रहना पड़ेगा। इतनी आसानी से छोड़ दिया, कुछ तो वजह होगी। मुझे भी ऐसा लग रहा है, कुछ तो गड़बड़ है। You think the French haven't asked me about him for the last 3 fucking years? What the fuck makes you think I'm gonna start talking now? That isn't the problem. You know what the problem is? That once you got fucking arrested, that son of a bitch went underground. I mean, I spent years tracking him and I almost nailed his ass. And then you got picked up and he vanished. I almost gave up. And then there was you. There's no doubt that once you're back, he'll poke his head out of the ground. We all know that. Why would I agree to be a part of this? You're already a part of it. Or we could call it mutual interest. We don't have a single interest in common. How about we do? You see, it turns out that person gave the French cops that tip about where you've been hiding happens to be the Raja? Bingo. Our brother is coming back. आप आ लिया हो कैसे? आओ गणेश को बोलो उसे पूछ लाना। रुको, ये उसकी अमानत है, पहुंचा देना। You forgot rule number one in crime ethics. You never trust a fucking criminal. He wouldn't. He's my brother. आपको कैसे पता कि वो कोई इनफॉर्मर? फ्रेंच बड़े नरम होते हैं। पर कोई तो रीजन होगा उसे छोड़ने का। बिहेवियर And Cain killed Abel. Fuck off! You don't know a thing, do you? You can take your sister and I'll fuck you. Don't talk about my sister. I'll just call you Raja. A victim of circumstance. राजा साहब, आपको क्या लगता है उसे पता है जो हुआ? Go home. See for yourself. Live.
the next time you see your fucking Raja, give us a call. It's the only number in there. ये सब कुछ खत्म हो सकता है। वो बाहर आ गया। कब? आज। उसे कुछ मत बताना। तुम चाहते हो मैं प्रिटेंड करूं कि कुछ? वो नहीं समझेगा। इसे हक है जानने का। बस। प्लीज जाने दो। सही समय पर मैं उसे सब कुछ खुद बता दूंगा। भरोसा करो मुझ पर। अब जाओ, घर जाकर तैयार हो जाओ। तुम आ रहे हो? سه سال از اینجا خواب دیده بودم. राजा साहब, मुझे आइडिया बहुत बुरा लगा। आप महीनों से बाहर नहीं निकले। कब तक छुपते रहेंगे? कभी तो रेस्ट लेना होगा। قرار گذاشتی؟ نه. همینجا وایسی. ये देख, 3 साल बाद भी उतना ही बछड़ा दिखता है। बिजनेस तो बढ़िया चल रहा है, पर जब से वो मल्होत्रा का प्रमोशन हुआ, साला बड़ा चालू बन गया। बिकने को तैयार ही नहीं। गांधी बना फिरता है साला। हर जगह पुलिस वाले पीछे लगे हुए हैं। पर अब तू वापस आ गया और राजा का राज फिर शुरू होगा इस दुनिया पर। संजय कह रहा था कि तुम आजकल बाहर से ज्यादा नहीं निकलते। मल्होत्रा हाथ धोकर पीछे पड़ा है, हर जगह आना जाना मुश्किल कर दा। तो ये सब मेरे लिए है, मेरे लिए इतना रिस्क? यार तेरे लिए तो जान हाजिर है मेरे भाई।
आपसे एक खास बात करनी है। हाँ जाओ। अदब। खड़े जाओ। सब खड़े हो जाओ। हाथ ऊपर। चुप। हाथ ऊपर। गाने चल। आगे आ जाओ सब। जल्दी। हाथ ऊपर। हाथ ऊपर। जल्दी। राजा जी आखिर मिल ही गए। आपको पता नहीं मैंने आपको कितना मिस किया। बढ़िया, डरने की कोई बात नहीं है, आज मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। तो आप जानते नहीं है बड़ा ख्याल रखा गया है, मोहब्बत चीज ही कुछ ऐसी है ना। रुक जाओ। वही रोक या मैं इनका सर को भून डालूंगा। Don't do anything stupid. You don't have the balls. Shut the fuck up. तुमने मुझे धोखा दिया? Fucking tell me! I did. आलिया। हाँ। मैंने किया। तुम्हें कुछ नहीं पता। सब उसने शुरू हुआ। तुम यहां से गए। मेरी जान से ज्यादा प्यार है। मेरे भी। सभी निकला। बहुत खुशी हुई सुनकर। अब आप यहां हमसे मिलने आएंगे? कुछ जरूरी बात कर लें। और हां, नेक्स्ट टाइम यू वांट टू फक मी ओवर विद मनी, मेक श्योर आई एम वेयरिंग अ ड्रेस। कितना चाहिए? वो जाने दें। अब मुझे कुछ और चाहिए। पर्शियन का पता। तुझे मैं चूतिया लगता हूं क्या? आपके पास एक घंटे का समय है। मुझे उसका फ्लाइट नंबर और डेस्टिनेशन चाहिए, वरना इस कोमल सी मुलायम सी लड़की को बहुत दर्द से गुजरना पड़ेगा। आलिया, उम्र क्या है तुम्हारी? बहुत देर हो चुकी थी। हाँ।
इसको मैं इतना पैसा देने को तैयार था जितना इसने सपने में भी नहीं देखा। लेकिन ये चूतिया को सिर्फ पैसा नहीं, हमारा सब कुछ चाहता था। और इसके लिए ये किसी को भी कुछ लाना को तैयार था। I'm sorry. You, uncuff her. I said, let her go. Oro, he's back there again. Go. कल तुमने कहा था कि देसाई को तुमने मारा था। ये डेमोक्रेसी साली फसाद की जड़ है। हर चूतिये को वोट डालने का अधिकार है।